हाय, मैं हूँ स्वीटी प्रियंका। और आज मेरी तबीयत थोड़ा सही नहीं है, कोल्ड हो गया। और मौसम भी आजकल चेंज हो रहा है। तो अभी मैं काढ़ा बनाती हूँ और आपको भी दिखाती हूँ कि काढ़ा कैसे बनाती हूँ। आप भी घर पे जरूर ट्राई कीजिएगा, इससे बहुत फायदा होता है। तो चलिए बनाते हैं। काढ़ा बनाने के लिए मैंने लिया है अजवाइन, लौंग, काली मिर्च, गुड़, सिनेमन और काला नमक, हल्दी और अदरक का पाउडर। आप चाहे तो साबुत अदरक भी ले सकते हैं और तुलसी के पत्ते भी ले सकते हैं। तो अभी मैं इनका काढ़ा बनाती हूँ। और इसके साथ मैंने एक तेज पत्ता लिया है। अगर आपके पास साबुत अदरक है तो अदरक और लौंग और काली मिर्च को और सिनेमन को मैं कूट लूंगी। देखिए, मैंने इसे कूट लिया है। मैंने इसे कूट लिया है। अब हम लेंगे एक गिलास पानी। पहले मुझे भी काढ़ा पसंद नहीं था। मैं काढ़े के नाम सुन के भाग जाती थी, बट फिर जब मैं अपने किसी एक रिलेटिव के वहां गई थी और वहां मुझे कोल्ड हो गया था, उन्होंने मुझे काढ़ा पिलाया था। और वो काढ़ा मुझे इतना पसंद आया था, तब मुझे पता चला था कि काढ़ा अच्छा होता है। और वो मेरा कोल्ड भी सही हो गया था उससे। उसकी रेसिपी पूछी थी तो उन्होंने मुझे बताया था। तो तब से मैं उसी रेसिपी के अकॉर्डिंग बनाती हूँ। और बहुत अच्छा है, आप भी ट्राई कीजिएगा। सच में, सच में बहुत अच्छा है। इसमें बॉईल आ गया है। और काढ़े को अच्छे से 15-20 मिनट के लिए अच्छे से बॉईल कर लेना, ताकि आपने जितना भी वाटर रखा है उसकी क्वांटिटी में वो हाफ